सबसे ज्यादा फेमस भारत में जो चलता है वो चाट। बिल्कुल हाँ। मैं सोचूं कि इसका रीजन क्या है, क्योंकि उसमें कभी खट्टा है, कभी थोड़ा सा मीठा आ जाएगा, कभी थोड़ा नमकीन आ जाएगा, फिर उसमें मिठास डालने के लिए अनार के दाने डाल देंगे। तो वो जो मिक्सचर है ना सब चीज़ों का, वो उसको स्वाद बनाता है, वो उसको टेस्टी बनाता है। तो लाइव भी यही है, कभी खट्टा, कभी मीठा, कभी दुख, कभी सुख, तभी वो टेस्टी बनती है। तब उसकी वैल्यू भी पता चलती है। मेरे शरीर की वैल्यू तब पता लगेगी जब मेरे पैर में चोट लगेगी और पता लगेगा कि नहीं, चलना कितना बड़ा सुख है। जिसकी किडनी नहीं है उससे पूछो किडनी होने में कितना बड़ा सुख है। जिसकी आंख नहीं है उससे पूछो आंख होने में कितना बड़ा सुख है। तो ये चीजें ही हमें वैल्यू सिखाती हैं। इसलिए दुख आना, आई थिंक अगर समझ जाएंगे, इट्स अ ब्लेसिंग।